राजस्थान के आसमान में बादल छा गए। एक हरा तोता खुश होकर बोला। बरसात आ गई, अब मैं घर बनाऊंगा। तोता तिनके और पत्ते ला रहा था और बंदर उसकी मदद कर रहा था, कभी डाल पकड़कर, कभी सूखी टहनियां इकट्ठा करके। तेज बारिश और हवा चली। तोता और बंदर दोनों मिलकर घर को ढक रहे थे ताकि पानी अंदर न जाए। बरसात के बाद आसमान साफ हो गया। पेड़ पर सुंदर घोंसला चमक रहा था। तोता बोला। दोस्ती से हर मुश्किल आसान हो जाती है। तभी तोता उदास होकर रोने लगा और बोला, मैंने इतना किया पर किसी ने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।